जबत है विपुल परिमाण कफ सिरप गिरफ हेले जड़े अभियुक्त। तेज सूचना रही सारा राज्य में ऑपरेशन प्रहार चलता बेले देवगढ़ आदर्श थाना को मिली बड़ धरणर सफलता। बेआईन भाव में घरे विपुल परिमाण कफ सिरप रखी चोर विक्रय करुवा अभियोग जड़े व्यक्ति को आदर्श थाना पुलिस थाना रे अटक रखी। तेबे सूचना रही देवगढ़ एसपी अनिल कुमार मिश्र निर्देश क्रमे आदर्श थाना अंतर्गत रंगियागुड़ा ग्राम में चढ़ाऊ कर 38 कफ सिरप जबत कर बेआईन कफ सिरप कारबार करुवा अभियोग रंगियागुड़ा ग्रामर जय भगवान को थाना रे अटक रखा। घटनार अधिक तदंत जारी रखी पुलिस। तेज संपर्क में थाना अधिकारी सब्यसाची शतपथी थाना रे मामला संख्या 425 रे पंजीकृत कर घटनार अधिक अनुसंधान जारी रखिबा जଣା पड़िछि। आज सकाळु गोटे रिलायबल इनफॉरमेशन सोर्स पाइलु जे रंगेगुड़ा गाँव माने जय भगवान साहू बोली से कफ रखी माने कोड़े फसल से कफ सिरप सी रखी बिक्री कर गला प्रपर प्रोसीजर इन्वेस्टिगेशन सर्च करूँ सर्च कला 38टा कफ सिरप मिलता जोड़ा जबत होता रिटर्न कराई प्रपर प्रोसीजर मेंटेन करके सीजर कराई रिटर्न कराई लीगल एक्शन होगा कथा हम जोड़ा बर्तमान प्रहार ये सेभଳି आसंताकाली अभियुक्त को कोर्ट चालाण कर आदर्श थाना रे आयोजित सांबादिक सम्मेलन में थाना अधिकारी सूचना देते। तेबे अटक थिबा अभियुक्तों सह आउ केउ माने संपृक्त अछंती ताकु नै खोलताड़ करुछि पुलिस। तेबे कफ सिरप गुडी को केउ जगह को चालाण करा जाउतला ताकु नै भी तदंत आरंभ करछि पुलिस। देवगढ़ सुशील कुमार दास का रिपोर्ट प्रतिदिन टीवी। मन कहूछि किछि नुआ करिबा पई हेले पाखरे संबळ नाही तेबे व्यस्त होंतु नाही। मधुलिका एंटरप्राइजेस एबे बुझिबो आपणक मन कथा। क्षुद्र शिल्प ठारू नै मध्यम शिल्प पई सुलभ मूल्य रे जोगाई देबो समस्त प्रकार मेसिन और रॉ मटेरियल जहाकु नै आपण सहज आरंभ करि परिबे नुआ एक व्यवसाय। अधिक जानिबा पई आज ही कॉल करंतु।